अस्सलाम वालेकुम। आज हम जो है हाईएस का ऑयल चेंज कर रहे हैं। ये इसमें जो है बाइक कोड डलता है और बाइक को जो है 20-50 की ग्रेविटी होती है इसकी। और ये इधर जो है ज़्यादा हमारे यहाँ बाइक को हाईएस वाले डालते हैं ऑयल। ये बहुत अच्छा ऑयल है और ज़्यादा अच्छा चलता है। आप देख रहे हो ये बाइक को हम डाल रहे हैं हाईएस में। और लाइक और कमेंट्स करो और फॉलो करो मेरे चैनल को। थैंक यू।